إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد صدر اجلاس معزز علماء کرام ذمہ داران مسجد اسلامی بھائیوں بزرگوں نوجوانوں عزیز بچوں اور پردہ نشین خواتین اسلام آج کے اس اجلاس میں تھوڑی دیر کے لیے آپ کے سامنے جس موضوع پر کچھ باتیں پیش کرنا ہے وہ موضوع ہے اسلام میں خواتین کا مقام۔ موضوع سامنے رکھ کر کے اگر آپ دیکھیں تو یہ لگے گا کہ اس کا تعلق صرف خواتین سے ہے، جبکہ اس موضوع کا تعلق دونوں سے۔ خواتین اپنے مقام کو جانیں تاکہ جو اللہ نے ان کو مقام دیا ہے اس مقام کی قدر کر سکیں، اور ہم خواتین کے مقام کو ہم مرد حضرات جانیں تاکہ ہم خواتین کو ان کا مقام اور ان کے حقوق دے سکیں۔ اس لیے یہ موضوع اگر کوئی یہ سمجھے کہ صرف عورت سے اس کا تعلق ہے تو غلط بات، اس کا تعلق مرد سے بھی ہے اور اس کا تعلق عورت سے بھی ہے۔ عورت اپنے حقوق، اپنا مقام، اپنی ذمہ داریاں جب سمجھے گی تو صحیح معنوں میں وہ ان ساری چیزوں کو ادا کر سکے گی اور اس کی قدر ہوگی اسے، اور مرد جب عورتوں کے حقوق، عورتوں کے مقام جانے گا، سمجھے گا، تب وہ صحیح طریقے سے عورت کی عزت کر سکے گا یا عورت کا مقام جان کر کے وہ اس کو ادا کرے گا۔ اسلام میں خواتین کا مقام کیا ہے؟ بہت دفعہ آپ نے اس حوالے سے بہت ساری باتیں سنی ہوں گی، میں بھی آج کے اس اجلاس میں چند باتیں آپ کی خدمت میں رکھتا ہوں۔ سب سے پہلی بات یہ دیکھیں، اسلام کے آنے سے پہلے، اور یہ بات بھی یاد رکھیں کہ جب اسلام بولا جائے ہماری اپنی زبان میں تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ اسلام کوئی نیا دھرم ہے جس کو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم لے کر کے آئے، بلکہ تمام انبیاء کو جو اللہ نے دین دیا وہ دین دین اسلام ہی تھا۔ تو جب سے دنیا قائم ہے، جب سے ہم پیدا ہوئے ہیں، تب سے یہ دین اسلام ہے۔ لیکن چونکہ ہم پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں، ان کی شریعت کی اتباع کرنی ہے اور ان کے بتائے ہوئے اصول و قوانین کے مطابق زندگی گزارنا ہے، اس لیے ہم بات کرتے ہیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت کے حوالے سے، ورنہ اسلام انسانوں کے جتنا پرانا مذہب اور دین ہے اس سے پرانا دین، دھرم، مذہب اور کوئی دنیا کے اندر نہیں ہے۔ تو اسلام کی آمد سے یا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت، نبوت اور رسالت سے پہلے عورت کی کیا حیثیت تھی، صرف عرب دنیا کے اندر نہیں بلکہ پوری دنیا کے اندر عورت ذلیل تھی، عورت رسوا کی جاتی تھی، عورت ہر مقام پر، ہر گھر میں، ہر معاشرے میں، ہر سماج میں دبی کچلی تصور کی جاتی تھی، سمجھی جاتی تھی۔ اسلام آیا، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آئے، قرآن کی آیتیں نازل ہونا شروع ہوئی، اللہ رب العالمین کی طرف سے وحی کا آغاز ہونا شروع ہوا،
तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जहाँ बहुत सारी बातें जिक्र की, वहीं ख़वातीन इस्लाम को, औरतों को मकाम दिया और ऊंचा मकाम दिया। औरत जलील थी, रुस्वा थी और औरतों की बेइज्जती की जाती थी। इस्लाम आया, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए, औरत को इज्जत मिली, औरत को मकाम मिला, औरत को उसका हक मिला। और मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुख्तलिफ मौके से औरत के मकाम को उजागर किया, जिसकी तफसील अभी हम आगे इंशाल्लाह जानेंगे। दूसरी बात, इस्लाम में ख़वातीन के मकाम के ताल्लुक से, मेरे भाई और बुज़ुर्गों, कि जब इस्लाम आया, प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मबऊस हुए और आप पैदा हुए, तो जिस समाज, जिस मुआशरे, जिस इलाके में पैदा हुए, वो इलाका ऐसा था वहाँ लड़कियों को जिंदा दफन कर दिया जाता था। लेकिन हमारे यहाँ ये तसव्वुर है कि सारा अरब ये करता था, पूरा अरब ये काम नहीं करता था। अगर पूरा अरब ये काम करता तो कोई एक औरत जिंदा नहीं रहती, फिर बच्चियों की या बच्चों की पैदाइश कहाँ से होती। बाज कबीले ये काम किया करते थे, बाज इलाकों वाले ये काम किया करते थे कि जब उनके यहाँ बच्ची की पैदाइश होती थी, उसको अपने लिए बाइसे आर, बाइसे शर्म समझते हुए उसको ले जा करके जिंदा दफन कर दिया करते थे। वो इज़ा बुशरा अहदुहु बिल उन्सा वल्ला वजहुहु मुस्वद्दन व हुवा कज़ीब, कि जब किसी बच्ची की पैदाइश की खुशखबरी दी जाती थी। आप देखें अल्लाह ने ताबीर क्या इस्तेमाल की, कुरान के अल्फाज अल्लाह ने क्या इस्तेमाल किए हैं। और बच्ची की पैदाइश को अल्लाह ने खुशखबरी के लफ्ज के साथ जोड़ा, बशारत के लफ्ज के साथ जोड़ा कि भाई तुम्हारे यहाँ बच्ची पैदा हुई है, तुम्हें खुश होना चाहिए। लेकिन वल्ला वजहुहु मुस्वद्दन व हुवा कज़ीब, मारे ए भाई प्रोग्राम में बैठे हैं तो कुरान हदीस की बात हो रही, मेरी बात नहीं हो रही। और मैं शुरू में दो तीन बातें कहना चाह रहा था, अब मैं रुक करके बोल दूं कि जब इस तरीके का प्रोग्राम हो ना तो खाने पीने पर ज़्यादा तवज्जो ना दिया करें, पूरा प्रोग्राम डिस्टर्ब करके आप रख दें। खाना पीना हमेशा होता है, होटल बाहर खुले इंसान खा लेता है, पी लेता है। ये प्रोग्राम आप कर रहे हैं कुरान हदीस की बातें करने के लिए कर रहे हैं, आप खाना पीना और सारी चीज़ें कर रहे हैं, प्रोग्राम डिस्टर्ब कर रहे हैं। गलत बात है, ये गलत बात है, इसको समझें आप। किसी की अपनी पर्सनल बात नहीं हो रही है, सियासत की बात नहीं हो रही है, कोई जो है अपने घर की बात ला करके यहाँ डिस्कस नहीं कर रहा। ये कुरान की बात है, हदीस की बात है, इज्जत करें इसकी। ये अल्लाह की बात है, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात, इज्जत करना सीखे। भाई फोन होते रहते हैं, फोन बहुत जरूरी है, बाहर जाए बात करें, कोई आपको नहीं रोक रहा, जबरदस्ती नहीं बिठा रहा है आप। ये सिर्फ उनकी बात नहीं, उनकी तरफ मत देखें, ये हम में से हर एक इस हमाम में नंगा है। हम में से हर एक को इस बारे में सोचना चाहिए, इस बारे में तसव्वुर करना है। मजलिस में बैठे जिक्र की महफिल हो, इस तरीके की महफिल हो, तो उस महफिल के कुछ हुकूक होते हैं, आदाब होते हैं, उसका ख्याल रखा करें। बहरहाल कि जब लड़की की पैदाइश की खुशखबरी दी जाती थी, वल्ला वजहुहु मुस्वद्दन व हुवा कज़ीब, तो उसका चेहरा सियाह पड़ जाता था, गुस्से के मारे अपने दांत को पीसता था, कहां से आ गई मेरे अंदर मनहूस मारी, हमारे घर में कैसे पैदा हो गई। ये तवारा मिनल क़ौम मिन सूइ मा बुशिरा बिह, अल्लाह ने कहा कि जिस बच्ची की पैदाइश की खुशखबरी दी गई है, उसको सुनने के बाद वो कौम वालों से अपना चेहरा छुपा करके भागता फिरता था। अयुमसिकुहु अला हूनिन अम यदुस्सुहु फित्तुराब, ऐसा लगता है कि समाज का सबसे जलील तरीन इंसान यही है, या वो ये समझता था कि काश वो मिट्टी में दफन हो जाए, मर जाए। अला सा मा यहकुमून, अल्लाह ने कहा कितना बुरा ये लोग फैसला करते थे। इन लोगों ने बेटी के मकाम को समझा नहीं, इन लोगों ने इस बेटी के मकाम को, जो इसके घर में रहमत के लिए बशारत के तौर पर पैदा हुई, इसके मकाम को समझा नहीं। इस्लाम आया उसी मुआशरे में, उसी समाज में, जहां औरतों को, लड़कियों को, बच्चियों को, बेटियों को जिंदा दफन कर दिया जाता था। अल्लाह ने ऐलान किया, वइज़ल मौऊदतु सुइलत बिअय्यि ज़म्बिन क़ुतिलत, जब जिंदा दरगौर की गई लड़की से पूछा जाएगा, बताओ कि किस गुनाह में कत्ल किया गया, किस गुनाह में इसको कत्ल किया गया। ये इस्लाम है कि एक लड़की को, एक औरत को जिंदा रहने का हक दिया। अगर तुम्हारा बेटा जिंदा रहने का हकदार है, तो तुम्हारी बेटी भी जिंदा रहने का हक रखती है। अगर तुम्हारा बेटा बड़ा होने का हक रखता है, तो तुम्हारी बेटी भी बड़ा होने का या इस मुआशरे में सांस लेने के वक्त का वो हक रखती है। ये इस्लाम ने, प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको हक दिया। इसी तरीके से मेरे भाई और बुजुर्गों, वो समाज व मुआशरा जो था, उस समाज व मुआशरे में औरत को विरासत से हिस्सा नहीं दिया जाता था। हमारे आज के इस इजलास का एक अहम मौजू है, तकसीम विरासत।
جس پر انشاءاللہ شیخ بات کریں گے, لیکن اس سماج و معاشرے میں بیٹیوں کو عورتوں کو حصہ نہیں دیا جاتا تھا. اللہ نے باقاعدہ قرآن کے اندر پوری تفصیل بیان کی, اور ایک آیت للرجال نصیب مما ترک الوالدان والاقربون, مرد ہو تو سنو, تمہارے ماں باپ تمہارے رشتہ دار جو مال چھوڑ کر کے جاتے ہیں اس میں مرد کا بھی حصہ ہے. وللنساء نصیب مما ترک الوالدان والاقربون, اور عورتوں کا بھی اس مال میں حصہ ہے جو تمہارے ماں باپ یا رشتہ دار چھوڑ کر جائیں. مما قل منہ او کثر, چاہے وہ مال کم ہو یا زیادہ ہو, 100 روپیہ ہو, 1 لاکھ, 1 کروڑ, 1 ارب, جتنا چاہے مال ہو, مال چاہے کم ہو یا زیادہ ہو, جب مال تقسیم ہوگا تو جہاں مرد کا حصہ لگے گا وہاں عورت کا بھی حصہ لگے گا. نصیبا مفروضا, کس کو کتنا ملے گا بھائی, جتنا چاہے اتنا لے لے, نہیں بلکہ شریعت نے, اسلام نے, اللہ نے اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو حصہ بانٹا ہے, جو تقسیم کیا ہے, وہ حصہ مرد کو بھی ملے گا اور وہ حصہ اس عورت کو بھی ملے گا جس عورت کو اسلام کی آمد سے پہلے وراثت میں حصہ نہیں دیا جاتا تھا. اسی طریقے سے میرے بھائی اور بزرگوں, اگر آپ عورت کا مقام دیکھیں تو عورتوں کے تعلق سے مختلف مسائل اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر ذکر کیے, تفصیل کے ساتھ بیان کیا عورتوں سے متعلق جو بھی تفصیل, یہ عورت کا مقام ہے کہ عورت سے جڑی چیز کو اللہ نے تفصیل کے ساتھ, سورۃ النساء مکمل ایک سورہ اللہ نے عورتوں کے نام پر رکھی, مکمل ایک سورہ. سورۃ الرجال مردوں والی سورہ کوئی نہیں, یہ الگ بات ہے کہ انبیاء کے نام پر الگ الگ سورتیں, لیکن مکمل سورۃ النساء عورتوں کے نام پر اللہ نے ایک سورہ رکھی, مردوں کے نام پہ کوئی سورہ نہیں ہے. سورۃ الرجال نہیں, اگر یوسف ہے, محمد ہے, تو وہی مریم نام کی بھی ایک سورہ ہے, انفرادی بات الگ ہے. مجموعی اعتبار سے آپ اگر دیکھیں تو سورۃ النساء عورتوں کے نام پر اللہ نے ایک سورہ رکھا ہے, مردوں کے نام پر کوئی سورہ نہیں ہے. اور آپ دیکھیں سورۃ النساء ہو, سورۃ النور ہو, سورۃ الطلاق ہو, مختلف سورتوں میں اللہ نے عورتوں سے متعلق مختلف مسائل کھول کر تفصیل کے ساتھ بیان کیے. طلاق کا مسئلہ ہو, عدت کا مسئلہ ہو, محرمات کا مسئلہ ہو, رضاعت کا مسئلہ ہو, پردے کا مسئلہ ہو, مختلف مسائل اللہ رب العالمین نے عورتوں سے جڑے ہوئے قرآن مجید کے اندر بیان کیے ہیں. اسی طریقے سے آپ آگے بڑھیں تو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کو اہمیت دیتے ہوئے بڑا شاندار جملہ کئی مواقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے استعمال کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع کے خطبے میں پیغام اور میسج دیتے ہوئے اپنی امت کے لوگوں سے کہا تھا استوصوا بالنساء خیرا, استوصوا بالنساء خیرا, کہا لوگوں مجھ سے عورتوں کے بارے میں اچھی باتیں یا اچھی وصیت محفوظ کر لو, لے لو عورتوں کے بارے میں ہمیشہ بھلائی کے ساتھ رہنا, خیر کے ساتھ رہنا, اچھائی کے ساتھ رہنا, عورتوں کے ساتھ غلط رویہ اختیار نہ کرنا, یہ عورتیں بڑی نازک ہوتی ہیں. رفقم بالقواریر, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کو شیشے سے اور کانچ سے تعبیر کیا اور کہا جیسے کانچ کا شیشوں کا خیال رکھتے ہو ایسے ہی نازک آپ گینے ہیں, یہ کانچ کی طرح ہیں, یہ شیشے کی طرح ہیں, ان کا خیال رکھا کرو, ان پر دھند نہ پڑنے پائے, ان پر دھول نہ آنے پائے اور یہ ٹوٹنے نہ پائے, ان کا خیال رکھا کرو, اس لیے کہ اللہ رب العالمین نے ان کا خیال رکھنے کا حکم دیا ہے. اسی طریقے سے ایک عورت ہی ہے کہ جس کو اللہ رب العالمین نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے باقاعدہ 4 کام بتائے اور کہا عورت اگر یہ 4 کام کر لے جنت اس کا انتظار کر رہی ہے, اور صرف جنت نہیں بلکہ جنت کے 8 دروازے سے جس دروازے سے داخل ہونا چاہے وہ جنت میں انٹری کر سکتی ہے. آپ بتائیں کوئی حدیث ایسی ہو کہ جس حدیث میں پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا ہو کہ کوئی مرد یہ کام کر لے, فلاں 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 کام کر لے اور جنت کے 8 دروازوں سے داخل ہونا چاہے تو داخل ہو سکتا ہے, کوئی ایسی حدیث نہیں. شیخ کوئی ایسی حدیث ہے؟ کوئی ایسی حدیث نہیں کہ اب دیکھیں المرأۃ اذا صلت خمسہا وصامت شہرہا واحسنت فرجہا واطاعت بالہا دخلت من ای ابواب الجنۃ شاء, صرف 4 کام. اگر ایمان والی خاتون ہے تو ایمان تو پہلے ہی شرط ہے, ایمان نہیں تو جنت نہیں. اگر ایمان والی خاتون ہے تو فرمایا کہ ایمان والی ہونے کے ساتھ ساتھ ایک کام کیا کرے, 5 وقت کی نماز پڑھے, نمبر 2 رمضان کا مہینہ آئے روزہ رکھے, جو چھوٹ جائے بعد میں قضا کر لے, نمبر 3 اپنے شوہر کی اطاعت کرے, اس کے جو حقوق ہیں ان کو ادا کرے, نمبر 4 اپنی عزت کی, اپنی شرمگاہ کی حفاظت کر لے,
फरमाया अगर ये चार काम कर लेती है, जन्नत के आठ दरवाजे हैं, उन आठ दरवाजों में से जिस दरवाजे से दाखिल होना चाहे वो जन्नत के अंदर एंट्री कर सकती है। एक औरत का मकाम है सिर्फ चार काम, सिर्फ चार काम। अगर औरत जन्नत में जाना चाहती है तो उसे इन चारों कामों को लाजिम पकड़ना चाहिए। आगे बढ़े, ये तो इज्तिमाई बात है। औरत का मकाम क्या है, ये इज्तिमाई बात है कि औरत के ताल्लुक से क्या क्या कहा गया। आप देखें इनफरादी तौर से अगर आप देखें तो हम सब जानते हैं कि औरत की का एक रूप, औरत की एक हैसियत, औरत की एक शक्ल माँ की होती है। और माँ, माँ का लफ्ज बोलते हुए गोया कि मोहब्बत का सारा समंदर हमारे जहनों में दिमाग हमारे जहनों दिमाग में आ जाता है। तकलीफ हो, परेशानी हो, दुख हो, खुशी हो और दीगर मवाक़े हों, हमारी माँ हमें सबसे पहले याद आती, हमारी माँ की हमें सबसे पहले याद आती। शरीयत ने भी माँ का ख्याल रखा है, शरीयत ने भी माँ का ख्याल रखा है। और माँ की सूरत में अगर किसी इंसान के पास ये दौलत मौजूद है, ये नेमत मौजूद है, तो फरमाया उसकी इताअत कर लो, जन्नत में चले जाओगे। एक माँ का मकाम होता है कि माँ अगर आपके पास है तो उस माँ की कद्र करो, उसे झिड़को नहीं, उसे डांटो नहीं, उसे फटकारो नहीं, उसे लान तान नहीं करो। उसने तुमको पैदा किया है, उसने तुमको अपना दूध पिलाया, अपना खून पिलाया, उसने अपनी जिंदगी तुम्हारे लिए कुर्बान कर दी, उसने अपने आप को तुम्हारे लिए कुर्बान कर दिया, उसने अपनी जिंदगी का लम्हा लम्हा तुम्हारे लिए कुर्बान कर दिया, तुम्हारे लिए वक्फ कर दिया। तुम घर से बाहर निकलते हो, तुम्हारी माँ अपने घर में बैठकर तुम्हारी वापसी की दुआएं करती है, मेरा बच्चा सही सलामत वापस आ जाए। और बच्चा क्या करता है, बाहर जा करके वो राइडिंग करता है, फास्ट गाड़ियां चलाता है। बच्चा क्या करता है, ट्रेन में गेट पर खड़े होकर के जो है वहां वो स्टंट करता है, ऐसा वैसा दिस और दैट। माँ का मकाम समझे, माँ की सूरत में अल्लाह ने हमें एक बेहतरीन नेमत से नवाजा। एक औरत का मकाम है कि औरत को अल्लाह ने माँ का रूप दे करके उसे वो ऊंचा मकाम दिया कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल हुआ, अल्लाह के नबी मेरे हुस्न सुलूक का सबसे ज्यादा मुस्तहिक कौन है, मन अहक़ुन्नासी बिहुस्नि सहाबती या रसूल अल्लाह, बताएं आपकी मैं किसके साथ सबसे ज्यादा हुस्न सुलूक करूं। उम्मुका, तुम्हारी माँ, फिर कौन, तुम्हारी माँ, फिर कौन, तुम्हारी माँ, फिर कौन, अबू का, तुम्हारा बाप। तीन मर्तबा के बाद प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माँ का नाम, बाप का नाम लिया। माँ का मकाम बहुत ऊंचा है, बहुत ऊंचा है। प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुख्तलिफ अहादीस के अंदर इस चीज का तज़किरा किया है। तो ये एक औरत है, माँ जो है एक औरत का रूप है। हम और आपको माँ की कदर करनी चाहिए। और इस जिंदगी में अगर हमारी माँ जिंदा है तो औरत के इस रूप की कदर करें, उसकी खिदमत करके जन्नत हासिल करें। और अगर माँ का इंतकाल हो चुका है तो माँ के लिए रहमत की, मग़फ़िरत की और अल्लाह की जानिब से बख्शिश की दुआएं करते रहें कि एक औलाद के लिए, अपने वालिदैन के लिए सबसे बड़ा तोहफा दुआएं हुआ करती हैं। लिहाजा अपनी माँ को और अपने बाप को, अपने वालिदैन को दुआओं में याद रखें। इसी तरीके से मेरे भाई और बुज़ुर्गों, औरत का एक रूप बेटी है। बेटियों की तरबियत पर, बेटियों की परवरिश पर खुसूसी तवज्जो की बात प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कही। क्या फरमाया, मन इब्तुलिया मिन हाज़िहिल बनात, फरमाया जो इन बच्चियों के जरिए आजमाया जाए। आज भी ये मामला कहीं ना कहीं मौजूद है कि बच्चों की पैदाइश पर जो खुशी होती है वो बेटियों की पैदाइश पर खुशी नहीं होती माँ बाप को। आज भी ये मामला, ये अलग बात है कि जिंदा दफन नहीं करते, लेकिन किसी ना किसी सूरत में आज भी ये मामला मौजूद। अच्छे अच्छे घराने कि बेटे की पैदाइश, अच्छा आप देखें पैदाइश नहीं हुई है, सबसे पहले क्या बेटे का ही तस्वुर आता, इल्ला माशा, अच्छे लोग भी हैं, अच्छे लोग भी हैं, बेटे का सब कुछ सोचा जाता है बेटे के हिसाब से, सारी चीजें प्लान की जाती है बेटे के हिसाब से। आप अहादीस खगा ले, अहादीस में कहीं भी बेटों की अच्छी परवरिश पर जन्नत की बशारत नहीं सुनाई गई, बेटियों की अच्छी परवरिश पर जन्नत की बशारत सुनाई गई। फरमाया जो इन बच्चियों के जरिए आजमाया जाए, किसी हदीस में तीन है, किसी हदीस में दो है। कहा जिसको अल्लाह बेटियां दे दे, तीन हो दो हो, उनकी अच्छे से वो तरबियत करे, लिखाए पढ़ाए, अदब सिखाए, बेहतरीन बनाए और कहीं अच्छा रिश्ता देख कर,
अच्छा रिश्ता देख कर, यानी माल देख कर नहीं, अच्छा रिश्ता जो वाकई मानों में अच्छा रिश्ता हो, अच्छा रिश्ता देख कर उसकी शादी कर दे। कुन्न लहू सितरम मिनन नार, ये बच्चियां ये बेटियां उसके लिए जहन्नम से आड़, पर्दा और रुकावट बन जाएंगी। बेटों की परवरिश पर कहा नबी ने कहा यह जुमला, बेटियों की परवरिश पर यह, ये एक औरत का मकाम, एक औरत का मकाम है, इसको समझे आप। बेटियों की पैदाइश पर मुंह ना बनाया करें, बेटियों की पैदाइश पर जो है जो जो खुशी जताते ना आप बेटों की पैदाइश पर, वो बेटियों की पैदाइश पर भी वो खुशी जताया करें। जितनी महंगी आप मिठाई बेटे की पैदाइश पर ला करके बांटते हैं, बेटी की पैदाइश पर भी उतनी महंगी मिठाइयां ला करके बांटा करें, तफरीक ना किया करें। दोनों अल्लाह की मखलूक, दोनों आपकी औलाद हैं, दोनों का मकाम अगर आप उनकी फायदा होगा सवाब मिलेगा, लेकिन जो फायदा प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस के हवाले से मुझे और आपको बताया है, उसको ज़हनो दिमाग में रख करके बेटी की पैदाइश पर भी वैसे खुश हुआ करें जैसे बेटे की पैदाइश पर खुश हुआ करते हैं। बेटी की तरबियत करेंगे, पालेंगे पोसेंगे, उसे समझाएंगे पढ़ाएंगे लिखाएंगे, अच्छी जगह शादी कर देंगे, तो अल्लाह ही ये बेटियां कयामत के दिन आपके लिए जहन्नम से आड़ और रुकावट का जरिया बन जाएंगी। शर्त यह है कि आपने अल्लाह के साथ शिर्क और कुफ्र न किया हो। अगली बात, एक औरत अगर बीवी के रूप में आ जाए तो क्या कहा प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अद्दुनिया कुल्लुहा मता, फरमाया दुनिया, मैं इसका तर्जुमा माल से करता हूं, दुनिया पूरा का पूरा जो है ना, पूरी दुनिया माल है, माल। इसलिए कि इंसान को सबसे ज्यादा मोहब्बत किससे होती, माल से। वखैरु मताई दुनिया, और दुनिया का सबसे बेहतरीन माल अगर कोई है, अलमरअतु सालिहा, नेक बीवी, नेक औरत, सबसे कीमती सामान मता, अगर आपके पास सबसे बेहतरीन पूंजी। इसलिए हमारे यहां जुमला क्या बोला जाता है, एक औरत घर को चाहे तो जन्नत बना दे, और वही औरत अगर चाहे तो घर को जहन्नम बना करके रखे। औरत वही है, बीवी उसका एक रूप है, और अगर वो नेक हो तो मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे कायनात का सबसे बेहतरीन सामान, कीमती सामान, सबसे बेहतरीन चीज कहा है। औरतों को समझना चाहिए कि वो कीमती सामान है या नहीं है, फैसले हम नहीं करेंगे, फैसले खवातीन अपने बारे में करें कि अगर वो औरत हैं तो क्या वाकई मानों में नेक हैं। अगर नेक हैं अल्हम्दुलिल्लाह, आपका शुमार सबसे बेहतरीन सामानों में से होता है, और अगर आप नेक नहीं हैं तो अपनी खैर मनाएं, गरचे आप औरत हैं लेकिन आप अपने मकाम को नहीं समझेंगे तो अल्लाह रब्बुल आलमीन की नेमत की नाकदरी में इसको शुमार किया जाएगा। इसी तरीके से आप देखें, प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस के अंदर बयान किया, फरमाया अगर कोई किसी आदमी का मायार देखना हो ना कि कोई आदमी अच्छा है, कैसे पता चलेगा, एक तरीका तो यह है कि आप उसके दोस्तों को देख लें कि उसके दोस्त कैसे, दूसरा तरीका यह है कि आप उसके बारे में देखें कि उसका अपनी बीवी के साथ मामला कैसा है। अगर वो बीवी के साथ अच्छा है तो समझो अच्छा है, अगर वो बीवी के साथ गलत है, अच्छा नहीं है, तो समझो ये बुरा है। प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया खैरुकुम खैरुकुम लिअहलिही व अना खैरुकुम लिअहली, फरमाया तुम में सबसे अच्छा, सबसे बेहतरीन, सबसे खैर वाला वो है जो अपनी बीवी के लिए खैर वाला हो। हमारे यहाँ लोग सारा खैर बाहर लुटाते हैं, बीवी के पास आते हैं तो मुंह बनाए अबस व तवल्ला की तफसीर बने रहते हैं, हमेशा चेहरे पर 12 बजा रहता, तू ये काम नहीं करती, तू वो काम नहीं करती, तू ऐसी दिस और दैट, पता नहीं क्या क्या हम बोलते हैं। आपके अच्छा होने की जमानत यह है कि आप अपनी बीवी के साथ अच्छे हों, वो कैसी भी है, अगर आपने उसको अपने साथ रखा हुआ है तो आपको उसके साथ अच्छे से रहना पड़ेगा। वा अना खैरुकुम लिअहली, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मैं तुम लोगों में अपने अहल के लिए, अपनी फैमिली के लिए, और अहल में अगर तर्जुमा करें बीवी के लिए, मैं अपनी बीवी या अपनी बीवियों के लिए तुम में सबसे बेहतर हूं। आपका अच्छा होना आपकी बीवी के साथ कैसा ताल्लुक है उसी सूरत में माना जाएगा जब आपका अपनी बीवी के साथ ताल्लुक अच्छा होगा। अगर बीवी के साथ ताल्लुक अच्छा नहीं है तो समझ लें कि आप अच्छे नहीं हैं, और ऐसी सूरत में फैसला किया जाए। मैं नहीं कह रहा, ये मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस कहती है। इसी तरीके से आप देखें कि औरत का एक रूप होता है बहन की सूरत में, बहन भी, और बहन जब बोलते हैं
तो गोया की मोहब्बत उमड़ आती है। बहन जब बोलते हैं तो एक जो है जज्बाती रिश्ता, एक जो है जज्बाती कनेक्शन, गोया कि एक रिश्ता ऐसा है, रिलेशन ऐसा है कि बहन से हम बहुत अटैच होते हैं। बहन हमसे होती है, भाई से होती है, भाई बहन से होता है। और आप देखें कुरान मजीद के अंदर मुख्तलिफ जो है हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की बहन का अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तज़किरा किया, उस बहन का किरदार अल्लाह ने नुमाया किया। और बहनों का बहुत बड़ा किरदार एक भाई की जिंदगी में हुआ करता है। ये अल्लाह ने क्या क्या किया था काम, उन्होंने मूसा अलैहिस्सलाम की बहन ने क्या काम किया, दो काम किए। एक काम क्या, काम क्या किया, माँ ने कहा कि संदूक में रख दिया है, इस संदूक का पीछा करो, जाता कहां है, ठीक है, और फिरौन के महल तक जाएगा, वो लोग उठा लेंगे, तो तुम भी देखते रहना, ख्याल करते रहना उसके साथ क्या सलूक करते। तो एक तो पीछा किया संदूक का, और दूसरे क्या काम किया कि जब अल्लाह ने मूसा अलैहिस्सलाम के लिए सारी औरतों का दूध हराम कर दिया और मूसा अलैहिस्सलाम किसी भी औरत का दूध कबूल नहीं कर रहे थे और एक नन्हे से बच्चे थे, दूध की जरूरत थी, तो इसी बहन ने इशारा किया, बताया, रहनुमाई की और कहा हल अदुल्लुकुम अला अहली बैति यकफुलूनहु लकुम वहुम लहू नासिउन। कहा लोगों मैं एक घर ऐसा जानती हूं कि जो इसे जो घर वाले इस बच्चे की किफालत कर लेंगे, औरत है, हो सकता है उस औरत का ये बच्चा दूध पी ले, और उन्होंने रहनुमाई कर दी, गाइड कर दिया और खैर खाही की अपने भाई के साथ भी, अपनी माँ के साथ भी। अल्लाह ने इस इतने बड़े, इतने हमारी नजरों में छोटा, इस इतने छोटे काम पर मूसा अलैहिस्सलाम की बहन के किरदार को कयामत तक के लिए कुरान में जिक्र कर दिया। वकालत लिउख्ती ही उसी, और अल्लाह ने, आप जानते हैं कि माँ ने कहा था अपनी बेटी से कि बेटी इस संदूक का पीछा करो, लेकिन अल्लाह ने माँ और बेटी का ताल्लुक जिक्र नहीं किया है, बल्कि बेटी का जब तज़किरा किया मूसा अलैहिस्सलाम के हवाले से जिक्र किया और कहा कि अपने भाई का पीछा करते जाना। वकालत ली उख्ती ही, उन्होंने अपनी बेटी से नहीं कहा बल्कि मूसा अलैहिस्सलाम की बहन से कहा। ये बहन के लफ्ज को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बेटी की जगह पर रखकर, हालांकि माँ जब लड़की से कह रही है तो बेटी से कह रही है, लेकिन अल्लाह ने यह लफ्ज इस्तेमाल नहीं किया कि उस औरत ने अपनी बेटी से कहा, बल्कि कहा कि उस औरत ने उसकी बहन से, यानी मूसा अलैहिस्सलाम की बहन से कहा। यह एक बहन का किरदार एक छोटे से काम पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जिक्र कर दिया। आज हम देखें न बहनों का एहसान मानते हैं, ना हम जो है बीवियों का एहसान मानते हैं, ना जो है बेटियों का एहसान मानते हैं, ना हम माओं का एहसान मानते हैं। और हमारे यहाँ जुमला लोग बोलते हैं ना कि अरे भाई बीवी जिंदगी भर कैसे भी रहो, तो हदीस भी है, तो अगर एक बार बुरा कर दो तो कह देगी कि आपने कुछ नहीं किया। अच्छा, माँ जिंदगी भर करती रहती है, एक बार माँ से कुछ गलती हो जाए, हम क्या जवाब देते हैं उसको, तूने मेरे लिए क्या किया है? माँ बाप को ये जवाब देते, आपने हमारे लिए तो किया ही नहीं, आप ऐसा करते तो आज हम ऐसे होते, आपने तो हमारे लिए कुछ अच्छा ही नहीं किया, घर नहीं खरीदा, जमीन नहीं खरीदी, ये नहीं किया, वो नहीं किया, न जाने क्या क्या हम बोलते हैं। तो हम ना शुक्रे, हम ना शुक्रे हैं, इन रिश्तों की कदर हमारे यहां नहीं है और औरतों को खुद अपनी कदर नहीं है। सम्मा खैरा की बीमारी है लोगों को, ये नहीं वो अच्छा, वो नहीं अच्छा। इसीलिए बाज़ दफ़ा लोग क्या बोलते हैं ना, काश मैं लड़का होता या होती, जो ये मतलब अजीब अजीब ख्वाहिशात लोगों के जहन में आ। भाई जहां जैसे जो आप है ना, अनमोल है, अल्लाह ने बनाया, अल्लाह ने बुनियादी तौर पर दो इंसानों में दो ही कैटेगरी रखे बुनियादी तौर पर, एक मर्द और एक औरत। वबस्सा मिनहुमा रिजालन कसीरन वनिसा, बहुत सारे मर्द और बहुत सारी औरतों को अल्लाह ने दुनिया में फैला दिया, दो ही हैं, ये दो ही हैं। मर्द औरत के हुकूक देख करके चले और औरत मर्द के हुकूक देख करके चले, और औरत अपनी जिम्मेदारियां समझे, मर्द अपनी जिम्मेदारियां समझे, औरत जो है अपने मकाम को समझते हुए उसकी कदर करते हुए सही तरीके से जिंदगी गुजारे, और मर्द जो है अपना मकाम अपनी चीजें समझते हुए उसके मुताबिक जिंदगी गुजारे। आज हमारे यहां लोग क्या, मर्द की बात आएगी तो मर्द कहेगा अरे मैं तो जिम्मेदार हूं, अल्लाह ने मुझे जिम्मेदार बनाया, अर्रिजालु कव्वामून अला निसा, अल्लाह ने मुझे जिम्मेदार हूं, मेरी बात ही नहीं मानते, तो ये करो ये करो ये करो। और दूसरी तरफ औरत, दूसरी तरफ औरत अपने मकाम का बहुत दफा गलत फायदा उठाती कि भाई मैं माँ हूं, बेटा तू मेरी बात नहीं मानता, अगर आप नाफरमानी के बाद का हुक्म देंगे तो कोई बात क्यों मानेगा। इसलिए जो जहां है ना,
वहीं उसको अपनी जिम्मेदारियां समझना चाहिए। आखिर में मैं एक दो बातें कहकर के बात खत्म करूंगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद के अंदर सूरह तहरीम में दो औरतों की मिसाल बयान की, बल्कि चार औरतों की कह लीजिए। दो औरतों की मिसाल काफिरों के लिए बयान की है और दो औरतों की मिसाल मुसलमानों के लिए, ईमान वालों के लिए बयान की। दो औरतों की मिसाल जो काफिरों के लिए बयान की अल्लाह ने, वो कौन कौन है? नूह अलैहिस्सलाम की बीवी और लूत अलैहिस्सलाम की बीवी। आप अगर औरत हैं, आपका मकाम कुछ भी हो, आप मां की शक्ल में, बेटी की शक्ल में, जिस भी शक्ल में आप हो, लेकिन अगर आपके पास ईमान की दौलत नहीं है तो कोई फायदा नहीं, कोई फायदा नहीं इसका। और वही दूसरी तरफ आपके पास अगर ईमान की दौलत है, आपने अपने आप को अल्लाह से जोड़ दिया है, तो दुनिया में आपकी हैसियत कुछ भी है परवाह नहीं। ये अल्लाह ने मिसाल बन गया। आसिया अलैहिस्सलाम फिरौन की बीवी, इतने बड़े जालिम और जाबिर की बीवी थी, अल्लाह से क्या दुआ करती है? रब्बि इब्नि ली इंदका बैतन फिल जन्नत, अल्लाह जन्नत में मेरे लिए घर बना, मुझे फिरौन से नजात दे, मुझे जालिम कौम से नजात दे। अपने शौहर से नजात की दुआ मांग रही, क्यों? इसलिए कि शौहर जालिम है, इसलिए कि शौहर जालिम है। ये किरदार होना चाहिए एक औरत का, अपने मकाम, आपकी क्या हैसियत है। आज हम दुनियावी चीजें देख करके ये वो तलाश करते हैं ना, रिश्ते तलाश करते हैं, बहुत सारी चीजें तलाश करते, ईमान की फिक्र नहीं, हया शर्म हया की फिक्र नहीं है। दूसरी मिसाल दूसरी औरत की, मरियम बिनते इमरान, अल्लाह ने कहा उन्होंने अपनी इज्जत की हिफाजत की। यहूदी कहते हैं कि मरियम अलैहिस्सलाम ने जिना किया और जिना की वजह से ईसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए थे, नऊज़ु बिल्लाह। अल्लाह ने आसमान से गवाही, दो औरतों की पाक दामनी की अल्लाह ने गवाही दी, आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा और मरियम अलैहिस्सलाम, दो औरतों की, कितनी कितनी बड़ी खातून, मुअज़्ज़ज़ खातून की अल्लाह ने उनकी पाक दामनी की गवाही आसमान से दी और कहा कि ये मरियम वो खातून है जिन्होंने अपनी शर्मगाह की, अपनी इज्जत की हिफाजत की। हमारी औरतों को, हमारे घर की खवातीन को भी ऐसे ही बनना है। ये नहीं कि मैं माँ हूँ मेरा मकाम बहुत ऊंचा है, मैं बीवी हूँ ऐसा है, मैं बेटी हूँ ऐसा है, नहीं। आपको ये मकाम उसी सूरत में मिलेगा जब आप इस मकाम के देने वाले के हुकूक को अदा करेंगे, अल्लाह को पहचानेंगे, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत। आज हमारे यहाँ देखे खवातीन, चाहे माँ हो, माएँ खुद आज अपनी बच्चियों को कैसे कैसे ड्रेस ला करके दे रही है। मार्केट में चले जाओ, सादा नकाब नहीं मिलेगा, कौन पहन रहा है भाई? ये सारे टाइट और ये सारे जो है नक्शो निगार और सारे जो है इस पर काम किए हुए, डेकोरेट किए हुए सारे नकाब कौन पहन रहा है? कोई बाहर की मखलूक आकर के पहनती है? कौन ला रहा है, कौन दे रहा है ये सारे कपड़े? नेट वाले कपड़े कौन पहन रहा है? बच्ची आई थी नज़म पढ़ने, उसका उसका नीचे का शलवार या पैजामा जो भी कह ले, वो पिंडली, आधी पिंडली तक है उसका, कौन पहना रहा कपड़े? आप नहीं देख रहे घर में, आप घर में नहीं देख रहे, आप बस अपना मकाम जान करके खुश हो जा रहे, मैं ऐसा, मैं फलाने मैं तो नजात मिल जाएगी, ये हो जाएगा वो। बकिया सारी चीजों के इस्लाम ने जो कवानीन बताए, उसूल बताए, उनकी कदर कौन करेगा? बच्चों के कपड़े आप मार्केट में लेने चले जाएं, पिक्चर के बिना वाले कपड़े मुश्किल से आपको मिलेंगे कि जिसमें तस्वीर ना हो, कौन पहना रहा, कौन पहना रहा है? भाई डिमांड एंड सप्लाई, मार्केट में वही चीजें आएंगी जो आप डिमांड करेंगे, मार्केट वाले वही सप्लाई करेंगे। अगर आप पहनना छोड़ दें, अगले हफ्ते से मार्केट में आना बंद हो जाएगा वो। आप जो है डिमांड करते, ऐसा बुरका चाहिए, ऐसा दुपट्टा चाहिए, ऐसा ये फलाने जो है फलाने टाइप का, तो आपने तो अपना मकाम समझा नहीं ना। अक्सर बेशतर घराने में आज इस्लामी लिबास नहीं है, अच्छे अच्छे घराने की खवातीन आम हालात में बुरके का इस्तेमाल करती हैं, लेकिन किसी फंक्शन में जाना हो तो चेहरा और सब सारा कुछ खोल करके चल जाते। भाई दीदार करवाना किसको, बाहर वालों को? ये गलत बात है। अपने मकाम को समझें, अपना स्टेटस समझें, अपनी जो है हैसियत समझें कि अल्लाह ने क्या कहा, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा है। क्या अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह तआला ने या उस जमाने की जो खवातीन थी, सहाबियात थी और अज़वाजे मुतहरा, उनके दिल में दुनिया की ख्वाहिशात नहीं थी? बिल्कुल थी, सारी चीजें थी, लेकिन अल्लाह की मोहब्बत पर, रसूल की मोहब्बत पर उन्होंने अपनी ख्वाहिशात की कुर्बानी दे दी। हमारे यहां मसला यह है, शौहर की तनख्वाह कम हो तो भी अगली शादी में बगैर नया कपड़ा लिए ये खातून या औरत जो है उस शादी में फंक्शन में शरीक नहीं होती। क्यों?
इसलिए कि सहेलियां बोलेंगे अरे पुराना वाला पहन के आई है, पिछली बार भी यही पहन के आई थी। जब आप दुनिया वालों के लिए काम करेंगे तो दुनिया वालों जैसे बनेंगे, और जब अल्लाह के लिए काम करना शुरू कर देंगे तो फिर आपको दुनिया वालों की परवाह नहीं होगी। ثُمَّ جَعَلْنَاكَ عَلَى شَرِيعَةٍ مِّنَ الْأَمْرِ فَاتَّبِعْهَا, अल्लाह ने कहा हमने एक कानून दिया है उस कानून पर चलो, उसकी इत्तबा करो। وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَ الَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ, और इन जाहिलों की बात मत मानो, इनकी ख्वाहिशात के मुताबिक जिंदगी मत गुजारो। إِنَّهُمْ لَن يُغْنُوا عَنكَ مِنَ اللَّهِ شَيْئًا, ये तुम्हें अल्लाह की पकड़ से जर्रा बराबर भी फायदा नहीं पहुंचा सकते। ये जिनके लिए कपड़े पहनते हो ना, जिनके लिए तंग और चुस्त लिबास पहनते हो, जिनके लिए अपनी शर्मो हया का जनाजा निकालते हो, जिनके लिए बेगैरती का सबूत देते हो, ये अल्लाह की कसम अल्लाह की पकड़ से आपको नहीं बचा सकते, अल्लाह की पकड़ से आपको नहीं बचा सकते। इसलिए आपका मकाम अपनी जगह बरहक है, इस्लाम ने आपको बहुत ऊंचा मकाम दिया है, लेकिन आप समझें कि जब दुकान में जाएं तो बात कैसे करना है दुकानदार से। हमारे यहाँ ख्वातीन जाती हैं दुकान में तो बात ऐसे करेंगी कि जैसे मतलब वो सामने वाला इनका सब कुछ है, पर हमारे मर्द इतने बेगैरत हो गए कि एटीएम मशीन बन करके जाते हैं सिर्फ पैसा देने के लिए। और आजकल तो आसानी होगी, मार्केट जा रही हूँ बार कोड भेज दूंगी पैसा भेज देना। हाँ ये हो रहा है। और औरत जाएगी बड़ी, पिछले दिनों सोनार की दुकान पर गया, वो बिल्कुल उसके बगल में सामने बैठकर, इतना भी फासला नहीं है, हाथ उसका ऐसे रखा हुआ उसके हाथ के बिल्कुल सामने है। ऐसी ऐसी बातें वल्लाही कि अगर एक बागैरत इंसान हो, शर्मो हया वाला हो, तो वहीं उसको मार के थप्पड़ मार के न जाने कौन सी हालत में उसको पहुंचा। लेकिन हम बेगैरत हो गए, इसलिए हमें कोई फर्क नहीं पड़ता हमारी बीवी कैसे बात करती है, सारी बातें तो बीवी करती है, हम तो एटीएम मशीन बन करके जाते हैं। आपका मकाम अपनी जगह परफेक्ट है, आप बहुत अच्छे हैं, इस्लाम ने बहुत ऊंचा मकाम दिया है, लेकिन आप अपनी हैसियत को समझें। इस्लाम आपसे क्या चाहता है, कुरान आपसे क्या मुतालबा करता है, हदीस आपसे क्या मुतालबा करती है, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या करने के लिए कहा है, इन सारी चीज़ों को जानें। मर्द ख़वातीन के मकाम को समझें और उनको उनके हुकूक दें, और औरतें अपना मकाम समझें ताकि इस मकाम की कदर करते हुए अपने आप को वैसा ही बनाएं जैसा अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनसे बनने का मुतालबा किया है। रब्बुल आलमीन हम सभी को नेकियों के काम करने और बुराइयों के काम से बचने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह हम सबको जब तक दुनिया में जिंदा रखे इस्लाम और ईमान पर जिंदा रखे। खातिमा हो तो खातिमा बिलखैर हो। वसल्लल्लाहु तआला अला नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व सहाबी अजमईन। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु।